फीटल डॉपलर मशीन, कार्डियक मॉनिटर, माइक्रोड्रिप सेट और ब्यूरेट, आईवी सेट और मैक्रोड्रिप सेट, बीटी सेट या ब्लड ट्रांसफ्यूजन सेट, राइल्स ट्यूब और नेसोगैस्ट्रिक ट्यूब, सक्शन कैथेटर, ब्लड कलेक्टिंग वायल्स, पर्पल ब्लू रेड, यूरिनरी कैथेटर, आईवी कैथेटर या कैनुला, ट्राईवे, स्फिग्मोमैनोमीटर, इंजेक्शन एम्पुल, इंजेक्शन वाइल, सिरिंज, निडल, ईसीजी मशीन, एंडोट्रकियल ट्यूब, नेबुलाइजेशन मशीन, पोर्टेबल सक्शन मशीन, रिलैक्स एंड टोन बॉडी मसाजर या मैनिपल बॉडी मसाजर।